श्री सतनाम सिंह संधू, बहुत बहुत धन्यवाद सभापति जी आपने मुझे इस बहुत ही महत्वपूर्ण बिल पे बोलने का अवसर दिया सभापति जी इस विषय के साथ मेरा बहुत डीप कनेक्शन है क्योंकि मैं किसान का बेटा हूँ और एजुकेशनिस्ट भी हूँ किसान का बेटा होने के नाते मैंने बचपन से लेकर अपने घर में अपने दादाजी से लेकर सहकारिता लहर के साथ काम किया है इसको देखा है इसको जिया है और पिछले 25 साल से मैं एजुकेशन में सेवा कर रहा हूँ एजुकेशन को जी रहा हूँ और मुझे अपने जीवन में दो यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश करने का अवसर भी मिला है और मुझे लगता है कि इस विषय पर बोलने के लिए ये बहुत ज़्यादा मेरे दिल के करीब विषय है चेयरमैन सर ये एक ऐतिहासिक मौका है जब भारत विश्व की पहली डोमेन स्पेसिफिक कोऑपरेटिव यूनिवर्सिटी की स्थापना करने जा रहा है निश्चित तौर पर इस विश्वविद्यालय की स्थापना के साथ ही भारत कोऑपरेटिव क्षेत्र में विश्व का एक सबसे बड़ा थॉट लीडर बनकर उभरेगा चेयरमैन साहब त्रिभुवन कोऑपरेटिव यूनिवर्सिटी सिर्फ एक एकेडमिक इंस्टीट्यूशन नहीं बल्कि सहकारिता का ग्लोबल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनने जा रहा है यह दुनिया की पहली फुल फ्लैज कोऑपरेटिव डोमेन स्पेसिफिक यूनिवर्सिटी होगी जहां कोऑपरेटिव फिनांस एग्री बिजनेस डिजिटल कोऑपरेटिव और स्टार्टअप पर स्पेशलाइज्ड कोर्सेज करवाए जाएंगे यह विश्वविद्यालय इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन के साथ सहयोग भी करेगा जिससे भारत की सहकारी संस्थाएं वैश्विक सतर पर पहचान बना पाएंगी इस यूनिवर्सिटी की स्थापना से कोऑपरेटिव सेक्टर में नई ऊर्जा आएगी प्रोफेशनल ह्यूमन रिसोर्स तैयार होगा कॉम्पिटेंट लीडरशिप पैदा होगी और वर्ल्ड क्लास रिसर्च के साथ नए अवसर भी पैदा होंगे यह बिल सिर्फ यूनिवर्सिटी की स्थापना तक सीमित नहीं रहेगा बल्कि इसका उद्देश्य कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को एम्पावर करना उनके ऑपरेशंस को ट्रांसपेरेंट बनाना और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन करना भी रहेगा यह प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की दूरदर्शिता और मजबूत लीडरशिप का परिणाम है कि भारत आज विश्व का कोऑपरेटिव लीडर बनकर उभरा है मोदी सरकार ने 2021 में सहकारिता मंत्रालय का गठन किया जिससे भारत में सहकारी संस्थानों को नई मजबूती मिली सभापति जी पंजाब का मिल्कफेड फेड, मार्क फेड और पंजाब स्टेट कोऑपरेटिव बैंक जैसी पंजाब की कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूशन ने देश में आज सफलता की नई मिसालें कायम की हैं अमूल के बाद पंजाब का वेरका देश का दूसरा बड़ा डेयरी प्रोडक्ट बनाने वाला ब्रांड है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने देश में कोऑपरेटिव की अहमियत को पहचाना और उनके दूरदर्शी नेतृत्व में भारत का कोऑपरेटिव सेक्टर एक सशक्त और आत्मनिर्भर ग्रामीण अर्थव्यवस्था की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है सरकार ने तिरसठ हजार पैक्स को कंप्यूटरीकरण के लिए 2516 करोड़ के प्रोजेक्ट एलोकेट किए जिससे किसानों को डिजिटल लेन देन और ट्रांसपेरेंसी का लाभ मिलेगा पैक्स को फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन में बदलने की योजना किसानों को सीधे बाजार में जोड़कर उनकी इनकम बढ़ाने का एक जरिया बनेंगे इतना ही नहीं एन के माध्यम से सहकारी चीनी मिलों के लिए दस हजार करोड़ का लोन की व्यवस्था की गई है जिससे गन्ना किसानों और चीनी उद्योग को नई ऊर्जा मिलेगी प्रधानमंत्री मोदी जी की गरीब और किसान समर्थक नीतियों का ही परिणाम है कि आज भारत दुनिया की सबसे बड़ी कोऑपरेटिव फूड स्टोरेज स्कीम को लागू करने जा रहा है जिसमें कृषि उत्पादन का एफिशिएंट स्टोरेज हो पाएगा और किसानों को उनकी उपज की सही कीमत भी मिल पाएगी पैक्स के तहत 2000 जन औषधि केंद्र खोलने का निर्णय भी लिया गया है जिससे ग्रामीण क्षेत्रों में सस्ती दवाइयाँ उपलब्ध होंगी मुलासज पर जी को ट्वेंटी एट परसेंट घटाकर फाइव परसेंट करने का निर्णय भी किसानों और शराब उद्योग के लिए लाभकारी साबित हुआ है इसके अलावा पैक्स को ग्रामीण जल आपूर्ति योजनाओं से जोड़ा गया है जिससे सहकारी समितियां पानी समितियां बन गई और जल संरक्षण और में भी योगदान दे रही हैं यह स्पष्ट है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का कोऑपरेटिव सेक्टर को सशक्त बनाने का संकल्प भारत को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में एक ऐतिहासिक कदम है सभापति जी आज भारत में सहकारिता की लहर चल रही है देश में साढ़े आठ लाख से अधिक सहकारी सभाएं हैं जिनमें 30 करोड़ से अधिक लोग सदस्य हैं यह संख्या कई देशों की कुल जनसंख्या से भी अधिक है सहकारिता का भारत की अर्थव्यवस्था में योगदान भी बहुत विशाल है इफको और अमूल जैसे ब्रांड्स दुनिया के सबसे बड़े सहकारी संस्थानों में शामिल हैं और दुनिया भर के में के लिए एक मिसाल बनकर उभरे हैं साथ ही भारत का डेयरी उद्योग 30 लाख से अधिक किसानों को डायरेक्टली जोड़ता भी है यह विश्वविद्यालय सहकारी क्षेत्र को प्रोफेशन रूप में से संगठित करेगा इसे नए योग की तकनीकों से जोड़ेगा और आने वाली पीढ़ियों का सहकारिता क्षेत्र में नेतृत्व करने के लिए उनको तैयार करेगा यह विधेयक सिर्फ सहकारी शिक्षा को ही नहीं बल्कि भारत के लोकतांत्रिक मूल्यों आर्थिक समृद्धि और आत्मनिर्भरता को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाने का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनेगा मुझे खुशी है कि मैं इस इतिहासिक क्षण का हिस्सा हूं और इस विधेयक का समर्थन करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद